हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हेल्थ वेल्थ लक एंड सक्सेस। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऑयल शेयर करने वाले हूँ। जैसा कि हम सबको पता है, विंटर स्टार्ट हो चुकी है और विंटर स्टार्ट होते ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो हो जाती है वो हमें होती है कफ एंड कोल्ड की, यानी कि सर्दी खांसी की। तो सर्दी खांसी से हर कोई परेशान होता है, चाहे बच्चे हो या बूढ़े हो, हर कोई परेशान रहता है। तो आज हम एक ऑयल बनाने वाले हैं जो कि आपके सर्दी खांसी के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है। अगर आप इसे यूज़ करते हैं, लगाते हैं, तो आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको जल्दी सर्दी खांसी भी नहीं लगेगी अगर आप इसे विंटर में यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने के पहले वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसके लिए हम आ गए हैं गैस के पास, और गैस पे मैंने यहाँ पे एक छोटा सा तड़का पैन जो होता है वो मैंने चढ़ा दिया है, क्योंकि मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल बना रही हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे ले रहे हैं मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। सरसों का तेल हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि जो सरसों का तेल होता है, इसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है, तो ये सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है। तो सरसों का तेल ही आप इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे मैंने अराउंड 10 ग्राम से लेके 20 ग्राम के अराउंड इतना मैंने तेल ले लिया है। अब जो नेक्स्ट हम यहाँ पे लेने वाले हैं वो है हमारा गार्लिक। जी हाँ, यहाँ पे हम लहसुन लेने वाले हैं। लहसुन के तो वैसे बहुत सारे फ़ायदे हैं, बट सर्दी खांसी में भी लहसुन जो है वो काफ़ी अच्छा होता है। अगर आप सुबह एक कच्चा गार्लिक खाते हैं तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ 10 ग्राम हमने यहाँ पे सरसों का तेल लिया था, मस्टर्ड ऑयल लिया था। उसमें मैंने 3 से 4 जो लहसुन की कलियाँ हैं, मीडियम साइज़ की ये लहसुन की कलियाँ हैं, बहुत छोटी भी नहीं है, बहुत बड़ी भी नहीं है, 3 से 4 इसे हमने ले लिया। जब हमारा ऑयल यहाँ पे हल्का सा गर्म हो गया है तो इसमें हमने यहाँ पे लहसुन डाल दिया है। आप चाहें तो इस तरह से काट के डाल सकते हैं, या फिर आप हल्का सा क्रश करके भी इसे डाल सकते हैं। जो भी लहसुन में गुडनेस है वो ऑयल में आना चाहिए, बस आपको यहाँ ध्यान ये रखना है। तो छील लीजिएगा, छील के इस तरह से काट लीजिएगा। लहसुन जो है इसमें एंटी वायरल एजेंट होता है, जिसकी वजह से ये आपको कफ एंड कोल्ड से बचाता है। अगेन इसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है, तो आपको सर्दी खांसी लगने नहीं देता है। तो यहाँ पे जब तेल आपका गर्म थोड़ा हो जाएगा तब आपको लहसुन डालना है। ध्यान ये रखना है कि लहसुन जो है वो जलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, तो एकदम लो फ्लेम में पकाइएगा। अब जब हमारा लहसुन जो है हल्का सा गोल्डन हुआ है, थोड़ा सा हल्का सा लाल हुआ है, तब हम यहाँ पे डाल रहे हैं हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम यहाँ पे हम अजवाइन डाल रहे हैं। अगेन अजवाइन की तासीर जो है वो गर्म होती है, ये सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है। और ये जो ऑयल आपका बनेगा, ये ऑयल छोटे बच्चे से लेके बूढ़े तक लगा सकते हैं, ये इतना इफ़ेक्टिव होता है। हमारे घर में बच्चे भी यूज़ करते हैं, बड़े भी यूज़ करते हैं, स्पेशली विंटर में तो ये ज़रूर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम अजवाइन डालेंगे, ध्यान ये रखना है कि हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसे उसके बाद 30 सेकंड्स के लिए पकाना है, सेकंड्स के लिए पकाना है, ज़्यादा पकाना नहीं है। अदरवाइज़ आपका लहसुन और जो ये अजवाइन है ये जल सकता है, तेल जल सकता है, तो आपको जलाना बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसे दूसरे जार में, बोल में निकालेंगे। तो सामने से हमारा जो तेल है, ऑयल जो है, ये कुछ इस तरह से दिखता है। आप देख सकते हैं लहसुन जली नहीं है, ये हल्का सा ब्राउन हुआ है, और जो अजवाइन है वो भी जला नहीं है। तो ये हो गया हमारा तेल बन के तैयार। अब हम बात करेंगे इस तेल को आपको लगाना कहाँ है और कब लगाना है, ताकि आपको इसका अच्छा रिज़ल्ट मिल सके। तो यहाँ पे तेल जो है वो हल्का सा गर्म है, तब तक मैं इसे दूसरे बोल में निकाल लूँगी। आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे इस कांच के जार में डाल दिया है। अभी बंद नहीं करूँगी इसे, क्योंकि ये हल्का सा गर्म है, क्योंकि मुझे यहाँ पर आपको बताना है, इसलिए यहाँ पर मैंने इसे हल्का सा गर्म अभी रखा है। तो तेल जब आपका बन के तैयार हो जाएगा तो आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके इसे रख दीजिएगा। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद यहाँ पे जब भी आपको तेल को यूज़ करना है, तेल को आप हल्का सा गर्म कर लीजिएगा, थोड़ा सा तेल निकाल लीजिएगा, निकाल के उसे बहुत हल्का सा गर्म कर लीजिएगा। गर्म करने के बाद जब भी आपको सर्दी खांसी हो, इसे आप अपने हाथ पे इस तरह से पाम पे लगाना है, पैरों के तलवे पे लगाना है, चेस्ट पे लगाना है, पीठ पे लगाना है। इस जगह पे आप ज़्यादा स्ट्रेस दीजिएगा, तो इससे आपकी जो सर्दी खांसी है वो जल्दी ठीक होगी, आपको जल्दी रिलीफ मिलेगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये ध्यान रखना है, अगर सर्दी खांसी के साथ आपको बुखार भी है
तो आपको ये तेल अवॉइड करना है, क्योंकि बुखार में हम सबको पता है तेल नहीं लगाना चाहिए। जब भी आपको फीवर हो तेल आप अवॉइड कीजिएगा, मत लगाइएगा। लेकिन आपको सिंपल सर्दी खांसी है तो आप लगा सकते हैं, या फिर आपको बदन दर्द रहता है तब भी आप लगा सकते हैं। ये बहुत इफ़ेक्टिव है। इस तरह से आपको हाथों पे, पैरों पे और चेस्ट पे और बैक में इस तरह से आपको लगाना है। इस तरह से आप इस तेल का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे बना के रख लीजिए। ये 1 मंथ तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको लगाना हो इसे हल्का सा गर्म कर सकते हैं, लगा सकते हैं। छोटे बच्चों को भी आप इसे लगा सकते हैं, बड़े को भी लगा सकते हैं। लेकिन जब आप छोटे बच्चे को लगाएंगे, यानी कि न्यू बॉर्न जो बेबीज़ होते हैं उनको लगाएंगे, तो आप उसमें तेल को छान लीजिएगा, ताकि उनको अजवाइन और लहसुन जो है इससे प्रॉब्लम ना हो। तब आप छान लीजिएगा, छान के लगाइएगा। लेकिन अगर बड़े बच्चे हैं और बड़े हैं तो आप इस तरह से तेल को स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस तरह से इस तेल को बनाना है, लगाना है। तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।